हेलो गाइस, कैसे हो आप सब। मैं बना रही हूँ लेमन टी। देखते रहिए। लेमन टी इवनिंग टाइम में डेली बनती है हमारे घर में लेमन टी। पापा जी को बहुत पसंद है। ये पानी बॉईल हो रहा है, इसमें मैं डालूँगी हाफ स्पून टाटा टी। इसमें मैंने लेमन डाला है। तीन कप ये मैं बना रही हूँ। इसमें मैंने एक नींबू डाल दिया है एंड हाफ स्पून आटा टी। इसमें डाल रही हूँ चीनी। गाइस, इसमें चीनी ऑप्शनल है, आपको अच्छी लगती है टेस्ट के अकॉर्डिंग आप डाल भी सकते हैं और नहीं भी। पतंजलि का आयुष काढ़ा। और ये है पतंजलि का आयुष काढ़ा, जिसमें तुलसी, दालचीनी, सौंठ और काली मिर्च है। और ये है इम्यूनिटी को बूस्ट करता है और कोरोना टाइम में तो ये बहुत ही अच्छा है। आप सब पिएं और अपने बच्चों को भी ये पिला सकते हैं। दिन में एक बार तो ज़रूर ही पिएं। बहुत टेस्टी लगती है, बहुत जल्दी भी बन जाती है। ये हो चुकी है रेडी रेडी टू सर्व। 3 कप ये बनी है। देखिए बहुत टेस्टी लगती है, आप भी ट्राई करें। कोरोना टाइम है एंड ये बहुत अच्छी है। हमारे तो डेली इवनिंग टाइम में ये बनती है, पापा जी को बहुत पसंद है। आप भी पिएं और घर वाले सबको पिलाएं। एक काढ़े का काम करती है, इम्यूनिटी बूस्ट करती है। बाय।